Hello friends, welcome back to my YouTube channel Simran Sharma. Hello everyone, I hope you all are doing really very well. तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो है उन पर्सन्स के लिए जिसको ज़्यादातर कोल्ड रहता है या साइनस की प्रॉब्लम होती है या फीवर फील करते हैं या किसी को सर्दी ज़ुकाम हो गया है। यह नुस्खा बहुत ही पुराना और देसी इलाज है जो कि आप घर पर ही इलाज कर सकते हैं। और हमारे घर भी किसी को सर्दी ज़ुकाम या सिर दर्द या फ़ीवर होता है तो मम्मी हमें कभी भी जल्दी से दवाई खाने नहीं देती हैं। और एक्चुअली ये नुस्खा मेरी दादी, नानी और मम्मी का है जो कि आपने शायद ही यूट्यूब में या कहीं और से ये नुस्खा देखा हो। और फ्रेंड्स, मैं आपको यह 100% गारंटी के साथ कह रही हूँ कि अगर आप इसे 3 दिन लगातार या जब भी आपको सर्दी ज़ुकाम हो या सिर दर्द हो या फ़ीवर फील हो रहा हो तो आप इसे बनाकर पी लो और ये पूरा असरदार। फ्रेंड, इसमें 4 चीज़ों की ज़रूरत होती है जो कि मैं आपको पहले दिखा चुकी हूँ। पहला है देसी घी, दूसरा बेसन है, तीसरा चीनी और फोर्थ है दूध। तो पहले हम घी लेंगे और उसको गरम करेंगे। अब फ्रेंड्स, इसमें हम बेसन लेंगे 1 से 1.5 चम्मच और उसे गोल्डन ब्राउन करेंगे। अच्छे से इसको भून लेंगे हम। बहुत ज़्यादा नहीं इसको करना, पर थोड़ा सा जैसे गोल्डन ब्राउन होगा और फिर हम इसमें 1 गिलास दूध डाल देंगे। उसकी कंसिस्टेंसी भी देखना आप, पतली ही होनी चाहिए, ज़्यादा मोटी नहीं होनी चाहिए। ये देखिए इस तरह से। अब इसको थोड़ा गोल्डन ब्राउन होने तक इसको भूनेंगे, मतलब कच्चा नहीं रहना चाहिए बिल्कुल भी। अब हम इसमें 1 गिलास दूध का डालेंगे। तो फ्रेंड्स, दूध भी ऐसा होना चाहिए जो रूम टेम्परेचर पे हो, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए ताकि लम्स ना पड़े। और ये धीरे धीरे करके आप दूध डालेंगे, एक साथ नहीं डालेंगे। ये देखिए अब इसमें कोई लम्स नहीं है। अब इसको थोड़ी देर के लिए हम बॉइल्ड करेंगे। अब इसके बाद हम शुगर डालेंगे। शुगर भी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, जितनी आपको चाहिए, जितनी आप खाते हैं। अब मैंने 1 पर्सन के लिए ये बनाया है, अगर 2 पर्सन के लिए होगा तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। और इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए, ना ज़्यादा पतली और ना ज़्यादा मोटी। ये देखिए अब इसको हम बॉइल्ड करेंगे 2 से 3 बार। अच्छे से बॉइल्ड करना है ताकि इसका कच्चापन ना रह जाए। और फ्रेंड्स, ये अब बन चुका है। अब इसे हम कप में डाल। फ्रेंड्स, इसको बोलते हैं लेटी। इसको आपने रात को जब हम बेड पर सोने जाते हैं तब पीना है। उसके बाद आपने पानी भी नहीं पीना। इसको पीकर इसकी भाप लेनी है और सो जाना है। तो फ्रेंड्स, मेरी आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।